YGS Kids presents नन्ही चिड़िया और घोंसला। एक हरे भरे जंगल में एक नन्ही सी चिड़िया रहती थी। वो अपना पहला घोंसला बना रही थी। चिड़िया रोज मेहनत से तिनके और टहनियां लाती। कभी तेज हवा चलती और घोंसला टूट जाता, कभी टहनियां नीचे गिर जाती, लेकिन नन्ही चिड़िया कभी उदास नहीं हुई। वो हर दिन फिर से कोशिश करती रही। कुछ दिनों बाद उसका घोंसला मजबूत बन गया। फिर एक दिन तेज बारिश हुई, बादल गरजे और पानी बरसा, लेकिन इस बार घोंसले को कुछ नहीं हुआ। नन्ही चिड़िया बहुत खुश हुई और मुस्कुराने लगी। कहानी से सीख: लगातार प्रयास करने से जरूर सफलता मिलती है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द मिलेंगे एक नई मजेदार कहानी और एक नई सीख के साथ।